यह तस्वीरें उस समय की है जब हमारी टीम युवा हित की टीम साक्षात्कार के लिए पटना बिस्कोमान होते हुए गांधी मैदान से होते हुए IMA हॉल की तरफ जा रहे थे। उस समय की यह तस्वीरें जो मैं आपके साथ साझा कर रहा हूं, युवा हित की टीम आपके लिए लेके आई है। पटना की सड़कों की स्थिति जो बारिशों में हो रखी है आपके लिए उपस्थित है, जिसमें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पटना नगर निगम का जो दावा था कि हम बारिश में बचने का और बारिश से अपने पटना वासियों को बचाएंगे उसकी पानी से, आप उसकी स्थिति को देख सकते हैं। यह बिस्कोमान का इलाका है जहाँ पे बड़े बड़े ऑफिस हैं, उस जगह की है बातें। जैसे कि आप देख रहे हैं गाड़ियाँ जलमग्न हुई रास्तों से जा रही है, सभी अंदाज के भरोसे ही जा रहे हैं, सिर्फ उनको यही पता है कि सीधे जाना है। और जो स्थिति है इतनी भयावह स्थिति है कि पैदल तो चलना लोगों के लिए दूभर चीज़ हो गई है। और जो लगातार 2-3 दिन की बारिश है, वो बारिश की स्थिति में आप ये देख लीजिए कि किस तरीके से पूरा पटना जलमग्न हो चुका है। चाहे आप बात डाक बंगला की करें, या बात आप गांधी मैदान की करें, या बात आप बिस्कोमान का करें, या बात आप दिनकर गोलंबर की करें, स्थिति आप देख लीजिए कितनी भयावह हो चुकी है। लोगों को सड़क पर चलना दूभर सा हो गया है। अब आगे की मैं आपको जो तस्वीरें दिखाऊंगा, उस तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से लोग कैसे पानियों में बच कर जा रहे हैं और समय का इंतज़ार कर रहे हैं। यह लगातार हो रही बारिश से, मूसलाधार बारिश से लोगों का जिस तरीके से जीना दूभर हुआ है और जिस तरीके से पानी में लोग चलने का मजबूर है, पटना नगर निगम की यही स्थिति है। जैसा कि ऊपर से तस्वीरें जो है अभी साउथ साइड की है, जिस साइड में IMA हॉल जा रहा है, और आप देख सकते हैं कि किस तरीके से लबालब भरी हुई है सड़कें। लोग घर से भी निकलने में अपने आप को असहज महसूस कर रहे हैं। स्थिति ऐसी हो चुकी है क्योंकि बात जो है, अगर नगर निगम ने सही तरीके से सही समय पे सड़कों की, सीवरेज की, पानियाँ निकालने की समुचित व्यवस्था की होती, तो आज पटना के नगर निगम के द्वारा समुचित व्यवस्था न हो पाने के कारण जो दंश झेल रहे हैं वहाँ के रहने वाले लोग, वो स्थिति आपके सामने है। कोई ऐसा गली नहीं है पटना नगर निगम का जहाँ पे बारिश की पानी की वजह से लोगों का जीना मुश्किल ना हुआ हो। जैसा कि आप अभी डाकबंगला चौराहे की यह स्थिति आपको डाकबंगला चौराहे की है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पेट्रोल पंप तक भी पानी में डूब चुके हैं। लोगों को कितनी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है, लगातार उनकी समस्याएं बढ़ती जा रही है। ये देखिए लोग पानी में कैसे चलने को मजबूर है। ये पटना का आपको डाकबंगला चौराहा का यह नज़र है। शहर की सबसे उचित व्यवस्था यहाँ पे मानी जाती है, सबसे हाई-फाई सोसाइटी यहाँ पे बोला जाता है, VIP कॉलोनियाँ यहाँ पे बसी हुई है। लोग यहाँ पे जब ये स्थिति है तो आम इलाकों का तो बात ही करना दूभर है। डाकबंगला में ही यह हाल है तो आम जगह की तो बात ही मत कीजिए। किस तरीके से रोडों पे हल्फाएँ चल रही हैं, लहरें सा आपको दिख रहा है। वही स्थिति यह राजेंद्र नगर की जो तस्वीरें हैं, वहाँ राजेंद्र नगर कंकड़बाग की जो तस्वीरें हैं वो आप देख लीजिए। सभी जगह अमूमन यही स्थिति आपको मिलेगी। सभी जगह आप पटना नगर निगम की जो कतई बर्दाश्त ना करने वाली जो व्यवस्था है, आप उसे देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि हमारी